ये हमारा है दिल जला कुत्ता जिसने अपना मुंह फुड़वा लिया। ऊपर कर मुंह, ओए ऊपर कर, ओए इधर देख, ओए ऋषि देखो, इसका मुंह फुड़वा लिया है। किसके लिए? इस कुतिया के लिए। अब हमको इसको अंदर बुलाना चाहिए कि नहीं, क्योंकि ये तो है स्लम, बोले तो ये आजू बाजू की कुतिया है। अंकल है नहीं, मैं सोच रहा हूँ कि इनका भरत मिलाप करा दें, पर फिर डर भी लग रहा है कि ये कुतिया नोचने का है। चली गई, डर गई मेरे से।